हाय एवरीवन, आ चुका हूँ फिर से एक नया वीडियो लेके आप लोगों के लिए। ये वीडियो आज हम लोगों ने बनाया है समझ सकते हो पार्ट 2। तो ये वीडियो हम लोगों का आप देखो, बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत अच्छा रिएक्शन मिला है। तो इस वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो। सॉरी, पड़ा क्या? लगा क्या आपको? एक्चुअली हम लोग प्रैंक शूट कर रहे थे, वहाँ कैमरा लगा हुआ है। ये वाटर था। नेवर नो सॉरी भाई, पड़ा क्या? हाँ, पड़ गया क्या? गजब बेइज्जती। अरे पूछ दें, ठीक आ गया था। एक्चुअली वी आर शूटिंग अ प्रैंक वीडियो, देयर इज अ कैमरा। पड़ गया क्या? सॉरी। अरे इससे पूछ दीजिए। मैं पागल हूँ भाई। प्रैंक शूट कर रहा था, कैमरा लगा हुआ है। पानी था। हाय हाय, इतना सुकून। पड़ गया क्या? हाँ, पड़ा क्या? प्रैंक शूट कर रहा था। पानी है लिसन, पानी है, प्रैंक शूट कर रहा था। की बोलो एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। कैमरा लगा, उधर देखो, उधर लिसन। पड़ गया क्या? नो पड़ा क्या? प्रैंक शूट कर रहा था। पानी है लिसन, पानी है, प्रैंक शूट कर रहा था। पड़ा क्या? इतना सुकून। पड़ गया क्या? नो हाय हाय, इतना सुकून। पड़ा क्या?